ये जी कबूतर कबूतर कबूतरों को उस दिन बिल्ली पड़ी है और तकरीबन ये जी इधर छाँव में बांधी थी दरख्त के नीचे। काफ़ी घनी छाँव होती है, हमारी ज़ुबान में इसे बोर्ड बोलते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज का व्लॉग करते हैं शुरू। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको अपनी हिफ्ज़ अमान में रखे, आमीन सुम्मा आमीन। अच्छा जी, अभी जो है ना आज मतलब फार्म का व्लॉग बनाएंगे। न्यू एंट्रीज़ हुई हैं और काफ़ी दिन से हो रही हैं और साथ साथ सेल आउट भी हो रही हैं, वो आपको दिखाएंगे। अभी जो अवेलेबल हैं जानवर, अभी ये दुम्बे माशाल्लाह, ये बड़ा दुम्बा जो है वो ख़ुद सेल नहीं किया था कुर्बानी पे, और ये छोटा दुम्बा जो कुएं में गिर गया था माशाल्लाह काफ़ी जल्दी बड़ा हो रहा है। ये अभी इसकी माँ जो है वो दरख्त के नीचे बंधी हुई है छाँव में, उसको खोलते हैं और इधर चरागाह में बांधते हैं। उसके बाद ऊपर फार्म पे चलते हैं। ये जी इधर छाँव में बांधी थी दरख्त के नीचे। काफ़ी घनी छाँव होती है, हमारी ज़ुबान में इसे बोर्ड बोलते हैं, आपकी ज़ुबान में पता नहीं से क्या बोलते हैं। अभी इसको खोलते हैं और चरागाह में बांधते हैं, तो फिर ऊपर चलते हैं फार्म पे। उधर देखते हैं क्या सीन है, क्या सूरत हाल है। चलो जी, चलो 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 चलो। ये जी इसको इधर बांध दिया, ये इधर घास वगैरह खाती रहेगी। गर्मी बहुत है भाई साहब, अभी 4 हो रहे हैं शाम के और गर्मी अभी भी बहुत है। अल्लाह करे इन दिनों बारिश हो जाए अच्छी सी, तो ये जो छोटा छोटा घास आपको नज़र आ रहा है ये फुल हरा भरा हर जगह हरी भरी हो जाएगी। अभी भी हो गई है लेकिन उस तरह की नहीं हुई। तो अभी बाकी बकरियां वगैरह बांधते हैं, बछड़ियां वगैरह बांधते हैं, बछड़े बांधते हैं बाहर। तो साथ जुड़े रहिएगा। अच्छा जी, आपको ये दुम्बे जो है ना वो थोड़े से मतलब बड़े बुरे नज़र आ रहे हैं। तो ये जो कल परसों बारिश हुई है ना, उसकी वजह से फिर ये मिट्टी में बैठ जाते हैं ना, तो वाइट कलर है। वाइट कलर जो है वो आपको पता है कितनी जल्दी जो है ना वो ख़राब होता है। तो अभी वो कट्टा खुल गया है, वो मकई खा रहा है। अल्हम्दुलिल्लाह मकई भी जो है वो निकलना शुरू हो चुकी है। ये चेक करें, मकई थोड़ी थोड़ी जो है वो निकलना शुरू हो चुकी है। अभी बछड़ियाँ खोलते हैं, उनको बांधते हैं, उसके बाद फिर जो बकरियाँ हैं ना वो फिर बांधेंगे। ये जी कबूतर कबूतरों को उस दिन बिल्ली पड़ी है और तकरीबन 4 से 5 कबूतर जो हैं वो ज़ाया हो गए हैं। ये बछड़ी बांध दी है जी और घास वगैरह खा रही है। अभी दूसरी उधर बांधी है, ठीक है कट्टा। ये अभी ये 1 घंटे के बाद ना इनके किल्ले पटवारी में हम बोलते हैं इनके किल्ले, जिस चीज़ से बांधते हैं, तो इनकी रस्सी चेंज करके किसी नई जगह बांधेंगे तो इंशाल्लाह शाम तक ये सही पेट भर लेंगी। क्योंकि इन दिनों में ये भूसा वगैरह नहीं खाते उस तरह खुशी से, इस तरह के ये खाते हैं। अल्लाह आपका भला करे, घास इस तरह वो नहीं खाते। अच्छा जी, वो दूसरी बछड़ी जो बताई है वो आपको पता है, अगर शुरू से आप व्लॉग देख लें तो वो ख़रीदी थी, ये समझ लें घर की। माशाल्लाह जी शेरा काफ़ी बड़ा हो चुका है और इंशाल्लाह ये और ज़्यादा ग्रोथ करेगा। आपने हमारे व्लॉग में देखा ही था कि कितना, ये देखें अभी से जो है ना इसकी कमर हाथ में नहीं आ रही। और बकरियां वगैरह बांधी हैं, एक ये बांधी है, ये खुली हुई है, शेरा भी खुला हुआ है और एक वो बंधी हुई है।
ठीक है जी। और अभी जो है ना, क्या नाम है, पानी वगैरह सबको पिला दिए। थोड़ी देर के बाद इनका किला जैसा कि बताया था चेंज कर देंगे रस्सी। ये गए जी। अच्छा जी, ये गए जी, आपने देखी थी व्लॉग में। ये भी सेल हो चुकी है, 3 थाने हैं इसके। और ये दूध इसका जो है ना, वो मेरे ख्याल से 12 किलो है। ठीक है जी। और ये सेल आउट हो चुकी है अल्हम्दुलिल्लाह। अभी ये वो लड़का आ रहा है नीचे, ये उधर उसे पकड़ाएगा और वापस आ जाएगा। अभी दुम्बे इस बछड़ी को भी खोल देंगे। ये उस दूसरी बछड़ी के साथ, वो जो ऊपर ब्लैक बंधी हुई है, उसके साथ ही रहेगी, जाएगी नहीं कहीं। ये थोड़ी डिस्टर्ब है, मतलब बुखार वगैरह है इसी। और दुम्बा जो है ले ली, वो खोल के इधर बांधते हैं, किला चेंज करते हैं। अच्छा जी, अभी जो है ना सारे जानवर वो किले पे आ चुके हैं। ठीक है, ये न्यू एंट्री हुई है, अभी अंधेरा है, उस तरह नज़र तो नहीं आ रही माशाल्लाह। मतलब कल न्यू एंट्री हुई है और आज इसने जो है ना इधर बच्चा दे दिया है। ठीक है, तो इसका बेबी भी आपको दिखाते हैं भाई साहब। ये जिसका बेबी छोटा सा, ये जी छोटा सा बेबी इसका। और माशाल्लाह फीमेल है ये भी। और अभी जो है ना कबूतर जो हैं वो खुले हुए हैं, अभी तक अंधेरा पड़ गया। कबूतरों को बंद करते हैं, उसके बाद नीचे चलते हैं। और रात का कोई प्रोग्राम बन रहा है लड़कों का, कोई पार्टी शार्टी करने का। देखते हैं क्या सीन है, क्या सूरत हाल है। अच्छा जी, आज का व्लॉग करते हैं यहीं पे एंड। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा और दुआ में हमें भी याद रखिएगा। इंशाल्लाह आपसे नेक्स्ट व्लॉग में मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज़।